Welcome everyone to English Wings. A very good morning to all of you. So today is the day 2 of spoken English course for beginners. In the previous video we discussed how to introduce yourself in front of a stranger. So you must have watched the video. So please like, share and subscribe to my channel if you all like the content. So aaj hum day 2 mein basic sentences for day to day conversations discuss karenge. बिकॉज आपको इंट्रोडक्शन देने के बाद यू शुड हैव एन आइडिया अबाउट अ सिंपल सेंटेंसेस सो दैट यू कैन यूज दो सेंटेंसेस इन द कन्वर्सेशन. टू स्पीक इंग्लिश विथ बेसिक नॉलेज. हाउ टू स्पीक इंग्लिश विथ बेसिक नॉलेज, बिकॉज इफ यू आर अ बिगिनर यू डोंट हैव अ वास्ट नॉलेज ऑफ द ग्रामर और द स्पीकिंग स्किल्स दैट यू रिक्वायर इन order to speak English fluently. So you should have a basic knowledge so that you can at least frame sentences to speak English. So basics of English language are grammar and vocabulary. Grammar is a must for English speaking, and vocabulary builds your word power. But for speaking you need fluency and confidence, and it's a matter of practice. सो फ्लुएंसी एंड कॉन्फिडेंस ये सारी चीज़ें सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस से ही आ सकती है. फ्लुएंसी आप प्रैक्टिस आपका फ्लुएंसी को डेवलप करेगी, और कॉन्फिडेंस आपको खुद बिल्ड करना होगा इन ऑर्डर टू लर्न दिस लैंग्वेज. फर्स्ट ऑफ ऑल लर्न द बेसिक सेंटेंसेस यू यूज इन योर डेली लाइफ. जिन छोटे छोटे चीज़ों को हम हिंदी में बोलते हैं आप उनको ट्राई करें इंग्लिश में कन्वर्ट करके बोलने का, सो दैट यू कैन हैव एटलीस्ट अ वर्ड पावर, बिकॉज आपको वो वर्ड का स्टॉक डेवलप करना ही होगा इन ऑर्डर टू स्पीक इंग्लिश. Talk with yourself always in English. After all, any language starts in the mind. आप जो भी sentences बोलते हो आप उनको mind में English में frame करना start करिए. अगर आपको किसी word का English version नहीं समझ में आ रहा, so that you can Google the word, so आपको तुरंत उस word का एक idea मिल जाएगा. इस तरह से जब आप mind में strike करते रहोगे हर चीज़ को बार बार, तो आपके mind में खुद ब खुद वो चीज़ें set up होते जाएंगी. So always talk with yourself in English. मेक फ्रेंड्स हु स्पीक इंग्लिश टू कम्युनिकेट. अपने फ्रेंड्स के साथ भी उन चीज़ों को डिस्कस करिए ताकि आप म्यूचुअली उन चीज़ों को डेवलप कर पाए. यू कैन मेक यूज़ ऑफ सोशल नेटवर्किंग साइट्स टू इम्प्रूव योर कम्युनिकेशन स्किल्स. सोशल नेटवर्किंग साइट्स में आप कोई भी तरह के कोटेशंस या किसी भी अगर कैप्शंस को पढ़ते हैं तो आप उन्हें इंग्लिश में पढ़ रहे हैं. अगर आप हिंदी में भी पढ़ रहे हैं तो आप उसको चेंज करने की ट्राई करिए इंग्लिश में. Always remember, practice has no substitute to be fluent in speaking. इसका कोई shortcut नहीं है. You have to practice and practice and practice. So please have a look at the basic sentences that I am going to discuss in this video, so that you can use those sentences in your daily life. If you all like the content and the presentation, please like, share and subscribe to my channel. Here are 5 important tips for all of you to speak in English with basic knowledge that a beginner requires. First of all, learn how to introduce yourself, that I have already discussed in my previous video. I will mention the link in the description box below so that you can watch the video. Second, start talking with friends, parents, siblings or practice in front of a mirror. Third one, learn the basic sentences of communication that I am going to discuss in this video. Start using the sentences in your day-to-day life. आज आपने ये वीडियो देख ली, सेंटेंसेस को सुन लिया, मीनिंग समझ लिए, बट यू आर नॉट यूजिंग दो सेंटेंसेज इन योर डेली लाइफ, सो आपका कोई यूज़ नहीं होगा इस वीडियो को देखने का. सो आप प्लीज़ ये वीडियो को देखने के बाद उन सेंटेंसेस को ट्राई करें यूज़ करने का. इफ़ यू कैन नॉट रिमेंबर ऑल द सेंटेंसेज, वॉच द वीडियो मल्टीपल टाइम्स सो दैट यू कैन sum up the sentences in your own mind. Next one, frame the sentences in English even if you speak in any other language. आप किसी और भी लैंग्वेज में बात कर रहे हो तो उस सेंटेंस को इंग्लिश में फ्रेम करना स्टार्ट कर दो अपने माइंड में, बिकॉज कोई भी लैंग्वेज आपके माइंड से ही डेवलप होना स्टार्ट होती है. So here are some sentences that you can use every day at home and make them the part of your day-to-day conversation. So get ready for some very important sentences of daily use. First of all, as you please, जैसी आपकी मर्जी. So ये sentences यहाँ पे मैंने काफ़ी
डे टू डे वर्ड्स को यूज़ किया है जो कि आपके लिए काफ़ी इजी होगा डेली लाइफ में यूज़ करने का. आपको कहीं बाहर जाकर किसी स्ट्रेंजर के साथ बोलने की भी ज़रूरत नहीं है. आप अपने फैमिली से, अपने घर से अपने स्टार्ट कर सकते हो. आप अपने खुद अपने सेल्फ प्रैक्टिस कर सकते हो. सो मैंने काफ़ी कॉमन सेंटेंसेस को लिया है. सो प्लीज़ वॉच टिल द एंड. सेकेंड वन, ओह आई एम सॉरी, आई हैव गॉट अ बिट लेट. माफ़ कीजिएगा, मुझे थोड़ी देर हो गई. आई बेग योर पार्डन, माफ़ कीजिएगा. आई बेग योर पार्डन. सो यू शुड यूज़ दिस सेंटेंसेज इंस्टेड ऑफ सेइंग जस्ट सॉरी, बिकॉज सॉरी इज़ वेरी कॉमन. सो यू इफ़ यू आर ट्राइंग टू स्पीक इन इंग्लिश, यू शुड यूज़ अ वेरी गुड अमाउंट ऑफ वर्ड्स दैट यू कैन प्रेजेंट इन फ्रंट ऑफ समवन, सो दैट सामने वाला भी सोचेगा कि दैट यू हैव अ वेरी गुड नॉलेज ऑफ इंग्लिश. नेक्स्ट वन, वुड यू प्लीज स्पीक स्लोली, क्या आप थोड़ा धीरे बोलेंगे. इंस्टेड ऑफ सेइंग जस्ट साइलेंट, नो डोंट मेक अ नॉइज, यू शुड से वुड यू प्लीज मेक स्पीक स्लोली. नेक्स्ट वन, इट्स ऑल योर्स, इसे अपने ही चीज़ समझे. कोई आपसे कुछ मांग रहा है तो यू कैन से इट्स ऑल योर्स. नेक्स्ट वन, दैट्स सो काइंड ऑफ यू, आपकी बड़ी कृपा है. If you someone helped you, you can just say that's so kind of you, thank you. Next one, sorry for the inconvenience. If you caused some problem to anyone, आपको कष्ट हुआ इसके लिए क्षमा करें. Next one, glad or nice to meet you. When you are meeting someone, आपसे मिलकर बड़ी खुशी हुई. I will try my level best. मैं पूरा प्रयास करूँगा. Please help yourself. कृपया अपने आप लीजिए. दिस इज़ अ वेरी गुड सेंटेंस. प्लीज़ हेल्प योर सेल्फ, दैट मीन्स आप अपनी अपने आप को सर्व कर ले या अपने अपने आप कुछ ले ले. वेल डन डियर, शाबाश प्यारे. आप अपने सिबलिंग्स को या फ्रेंड्स को, किसी को अगर आप उसको प्रेज कर रहे हो तो इस ये चीज़ यूज़ कर सकते हो. ऑफकोर्स, बेशक, बाई गॉड्स ग्रेस, प्रभु कृपा से. वंडरफुल, अद्भुत, आपने तो कमाल कर दिया. हाउ डिसग्रेसफुल, कितने अपमान की है. डिसग्रेसफुल, इट इज़ अ वेरी वेरी गुड वर्ड, सो प्लीज़ रिमेंबर दिस वर्ड. गुड हेवेंस, हे प्रभु. ओ गॉड, इंस्टेड ऑफ सेइंग यू कैन यू शुड यूज़ गुड हेवेंस. हाउ डे यू, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई. हरी अप, जल्दी करो. रेस्ट अश्योर्ड, भरोसा रखो. लॉन्ग टाइम नो सी, बहुत दिनों से आपको नहीं देखा. सो आपको समझ में आ रहा होगा कि ये सारे वर्ड्स काफ़ी कॉमन हैं. आप इन सब चीज़ों को यूज़ भी करते हो बट इन डिफरेंट फॉर्म. सो यू इन ऑर्डर टू स्पीक इंग्लिश फ्लुएंटली एंड विथ कॉन्फिडेंस, यू शुड यूज़ दीज वर्ड्स इंस्टेड ऑफ यूजिंग वेरी कॉमन वर्ड्स दैट ऑलमोस्ट एवरी वन नोज. डजंट मैटर, कोई बात नहीं. टच वुड, कहीं नज़र ना लगे. वॉच आउट, देख के संभल के. कम वॉट मे, अब चाहे जो हो. कम वॉट मे. वॉट अ बर्डर, क्या मुसीबत है. वॉट नॉनसेंस, क्या बकवास है. इज इट, क्या सच. हाउ डिसगस्टिंग, छी. नॉट द लीस्ट, थोड़ा भी नहीं. यस बाई ऑल मीन्स, हाँ हाँ ज़रूर. गो अप, ऊपर जाओ. गो डाउन, नीचे जाओ. गेट ऑफ, उतर जाओ. डू कम, ज़रूर आना. लेट इट बी, चलो जाने दो. सो इन ऑर्डर टू बी सेपरेट फ्रॉम एवरी वन, यू शुड यूज सम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी थिंग्स. सो किसी भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पर्सन के पास कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्किल्स नहीं होते जो उसे सबसे अलग बनाते हैं. ही जस्ट डू द थिंग डिफरेंटली. ही डजंट डू डिफरेंट थिंग्स, ही जस्ट डू द थिंग्स डिफरेंटली जो कि हम और आप नॉर्मली करते हैं बट इन अ डिफरेंट वे. So you should present your words, your views, your thoughts in a different manner so that the person in front of you can feel the effort that you are taking in order to present yourself. So here is a short message for all of you. Please, please like, share and subscribe to my channel. Hope you all like the content and the presentation. I will definitely try to convey the lesson in the easiest way possible. Just want support and consideration from each one of you because every single subscriber, every single view counts. Blessed to have all of you. Please stay tuned and keep learning.
Please like, share and subscribe to my channel. Thank you.